हाय फ्रेंड, फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं एलजी डबल डोर रेफ्रिजरेटर फुल रफ एंड टफ सर्विस। आपका नॉन कन्वर्टेबल है, बेसिकली अभी कन्वर्टेबल चल रहा है बट हम ये आपको लेकर आए हैं नॉन कन्वर्टेबल में। मॉडल हो रहा है N292BBEY। दोस्तों ये 2 स्टार रेटिंग के साथ आपका वर्क विदाउट स्टेबलाइजर के साथ दिया हुआ है। बट आपका कॉम्प्रेसर जो है इन्वर्टर कॉम्प्रेसर, अंदर का स्पेस मैनेजमेंट आप काफ़ी देख सकते हैं। दोनों का आपका रेगुलेटर अलग दिया हुआ है। इसका आपको जो डीप फ्रिज का कंट्रोलिंग यानी यहाँ दिया हुआ है, नॉर्मल रेफ्रिजरेटर का कंट्रोलिंग वहाँ पर दिया हुआ है। तो स्पेस मैनेजमेंट आपका काफ़ी अच्छा दिया हुआ है वेजिटेबल बॉक्स के साथ विथ एंटीबैक्टीरियल गैस किट प्रोटेक्शन के साथ दिया हुआ है दोस्तों। तो आई होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दे। थैंक यू।